बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स, वी आर बैक विद लेक्चर नंबर 25। आई एम आसिफ मुनीर, टीचिंग यू CSC 271 डेटाबेस सिस्टम्स। लेट्स स्टार्ट विद द समरी ऑफ द प्रीवियस लेक्चर। इन आवर प्रीवियस लेक्चर वी डिस्कस्ड इन डिटेल अबाउट द स्ट्रक्चरल कॉन्स्ट्रेंट्स। As you remember that we were studying ER diagrams in our last chapter and the basic concepts of ER diagram, and we were discussing the structural constraints, and the main structural constraint that was multiplicity. And I hope that you have understood this basic concept. As I always emphasize that when you are able to understand the basic concepts, then you will find it very easy to understand the advanced concepts, because these basic concepts lay the foundation for the advanced concepts. So it is always very important that you are able to understand the basic concepts. So multiplicity was that whenever there is a relationship between entities, then you need to identify that how an entity occurrence of one entity type is associated through that particular relationship with the other entity occurrences of the other entity type. And we came up with three different multiplicities, and we talked about them in detail, like one to one, one to many, and many to many for binary. And likewise, we discussed the complex relationship as well, and we identified the multiplicity for those particular relationships. Then we discussed the subcomponent of multiplicity, the cardinality and the participation. Cardinality was concerned with the how basically one entity occurrence is associated with the maximum value that can have, and the participation identified the minimum value of the multiplicity. Then we discussed connection traps. Connection traps are always, you have to look for the connection traps whenever you are dealing with the ER diagrams, and there might exist some connection traps. And as we discussed with examples, that these connection traps could basically result in false representation of the ER model or the data requirements of the enterprise that we are basically representing through ER model. So we discussed two types of traps. One was fan traps and the other was chasm traps, and we discussed them in detail, and we explained them with using some examples. And as we saw that the fan trap is due to the fan out of one to many relationship from a particular entity, and whenever we have several optional participation in the relationship between the entities, then there could be a chance that there exists a chasm trap. So we discussed it in detail. In today's lecture, we will start about the enhanced ER model. And as we discussed in our previous lectures, that there are certain situations that are not basically, we are not able to represent those situations using basic concepts of ER model, and the requirements of the applications or database applications have basically changed very dynamically. There has been a very dynamic change in the applications that are supported by the database system. So we need to add additional information in our ER model. So there was a concept that was introduced, and it was called entity
enhanced entity relationship model, and we will basically discuss this EER in this particular lecture. So let's start with the today's lecture. Dear students, now we are finished basically with chapter number 11, and that was about entity relationship modeling, and we have learned all the concepts that how entities are represented using ER model, how the primary keys, the alternate keys, and the derived attributes, simple attributes, multi-valued attributes are represented, and how relationships are basically shown using ER modeling, and how the multiplicity is shown, how complex relationships are represented, and so on. We almost discussed almost each basic concept that is related with ER model. But as I discussed, that we need to have some additional information that might be basically that we are not able to represent that information using basic concepts of ER model. We required enhanced entity relationship model, and this chapter is about enhanced entity relationship model. But again, you need to understand the link. As you remember, we started our lecture that we wanted to basically apply this database system development life cycle to a case study, that is Dream Home case study, and we identified certain phases and the activities that were involved in those particular phases, like we performed the database planning, the system definition, in which we identified all the major views and the system boundary and the scope of the system. Then we performed the requirement analysis, requirement collection and analysis phase, and in that phase we basically collected the requirements in detail, and we used different fact-finding techniques and so on. And then we wanted to perform basically database design, and we discussed that the database design basically could be divided into three sub phases, you can say, or sub types, that were conceptual database design. And in conceptual database design, we went to the chapter number 15, that was conceptual database design. And from conceptual database design, because the conceptual database design required the creation of ER model, therefore we jumped from chapter 15 to chapter 11, that was entity relationship model. And after entity relationship model, now we will be covering enhanced entity relationship model. And after covering this enhanced entity relationship model, we will be jumping again to chapter number 16, that is logical database design, because this these three chapters will basically will result in a conceptual database design, and the conceptual database design will be used as an input for the next phase, that is the logical database design. So you should follow these links, that where we are right now, and from where we will jump to which chapter. So it's important that you please keep track of all these fallings or all these links. So let's start with chapter number 12, that is enhanced entity relationship modeling. As I discussed in my previous lectures as well, that the requirements has been changed, the application requirements since 1980s, there has been an increase in the new database applications, and the requirements for these applications have changed dramatically. So as I discussed, that the basic concepts of ER modeling is not sufficient basically to represent all
the information or the requirements that are basically required by these new applications. So the applications have become very complex because the basic concepts of ER modeling was basically applicable to the traditional systems like stock control or information systems, the traditional information systems, and but with the emergence of the new applications, web development that is connected with the databases and some other applications, you can name any application, and these applications are basically have different requirements. So it is it was very necessary that there must be some phenomena that should be used. These additional meanings or semantics should be represented in the ER model, and that was not possible with the help of basic ER modeling concept. So the idea was that we should be able to add or represent these additional concepts in our ER model. If we talk about the entity enhanced entity relationship model, it supported the additional semantics, and by supporting these additional semantics, it was called enhanced entity relationship model. So there are certain concepts that are involved in this enhanced entity relationship modeling. For example, specialization, generalization concept, aggregation, and composition. But keep in mind that if your database application does not require the additional semantics that should be represented in the ER model, and as we saw in the development life cycle and the conceptual database design activities, that it is an optional activity. If your application or if your database system require basically this step, then you should perform. But if you are able to represent your enterprise requirements without using enhanced entity relationship model, then there is no basically compulsion that you should use this enhanced entity relationship model. But as you remember, that the aim of the conceptual database design was to truly represent the all requirements of the enterprise in the ER model. That was basically the aim of the ER model. So we will discuss all these concepts in detail, and we will see that how these concepts are represented in the enhanced ER model. So again, you need to remember that we are using the UML notation that is basically used to represent all this modeling, and we are there exist, as I discussed in my previous lectures, that there exist many different notations, but we are basically using UML notation, and we discussed the reasons and the popularity due to which we are using UML notations. So we start with the specialization and generalization concept. I hope if you have I think that you haven't gone through any object-oriented concept, but it is a totally new technique or approach that is basically that requires the representation of these concepts in ER modeling. So specialization and generalization concepts are related with superclasses and subclasses. So we start with formally defining these terms, and then we will explain that what these terms actually means. So let's start with the superclass. Superclass, again, keep in mind that we are still thinking in terms of entity types, and then we think about the entity occurrences and the relationship between the entity types and the attributes. Still, the basic concepts of ER remains the same, but we will build the basically enhanced entity relationship modeling over the basic concepts of ER modeling. So an entity type
that includes one or more distinct subgroupings of its occurrences which require to be represented in a data model. What does it mean? This is the formal definition of a superclass, right? So we say that if an entity type has more than one different or distinct subgroupings of its occurrences, right? So if there exists an entity type, for example, staff is an entity type, so there exist distinct subgroupings of its occurrences, like a manager is a different occurrence of staff entity type, right? The supervisor is another distinct subgrouping, assistant, secretary, and so on, sales manager. These all could be different subgroupings of the staff entity type. So if we need to represent these distinct subgroupings in our ER model, that is possible only with the help of enhanced ER model. So we say that there exists a superclass, and it could have many subclasses. So a subclass could be defined as a distinct subgrouping of the occurrence of an entity type which required to be represented in a data model. So we, in superclass, we said that we have an entity type and there are distinct subgroupings of its occurrences. So these distinct subgroupings are actually called the subclasses, and the entity type that basically contains all the common features for that those all occurrences, that is called the superclass. So we start with an example like staff. Staff is could be considered as a superclass. Staff is a generalized entity type, right? That we say that each role, like manager, assistant, secretary, or so on, these all are basically staff of type staff, and they are entity occurrences and they are staff. But as we look these entity occurrences closely, we see that the manager has a different role and it could have its own attributes that are distinct, that are additional from the main class or super class, that is the staff. Like sales personnel can have different attributes, and the secretary. So these all could be the subgroupings, distinct subgroupings of the entity of entity type staff. So all in all, that we need to identify that which entity type could basically act as a superclass and which could be the possible subclasses for that particular entity type. Now, as the name suggests, specialization means ke ji aapka jo aapki ek entity occurrence hai, that is some specialization, wo iski ek special form hai. Like aap keh sakte ho ke jaise manager hai, manager is a staff, but it is a special type of staff that has certain एट्रीब्यूट जो कि सिर्फ उस मैनेजर के हवाले से हो सकते हैं. इसी तरह वी कैड से जी के जो हमारा सेक्रेटरी है, राइट, इट इज आल्सो अ टाइप ऑफ अ स्टाफ, बट इट इज अ स्पेशल टाइप ऑफ अ स्टाफ, राइट. लेकिन हम जनरली बात करें तो सारे के सारे क्या हैं, वो स्टाफ मेंबर हैं. तो ये स्पेशलाइजेशन और जनरलाइजेशन जो है, जो इनके नाम है, जो इनके मीनिंग है, उसी के हवाले से मतलब इनका जो है रिप्रेजेंटेशन भी है, या इनका कॉन्सेप्ट वही है कि जी स्पेशलाइजेशन मींस के उसकी जनरलाइजेशन जो है कि वो एक जनरल हम बात कर रहे हैं, कि मतलब कोई ऐसी एंटिटी टाइप जिसके एट्रीब्यूट जो हैं वो सब के लिए कॉमन हो, चाहे उसके अंदर को बहुत सारे उसके सब ग्रुपिंग्स एग्जिस्ट करती हैं, लेकिन ऐसे तमाम वो एंटिटी टाइप में हम एट्रीब्यूट शामिल करेंगे जो सब के लिए कॉमन हो. और स्पेशलाइजेशन से मुराद ये होगी कि हम सिर्फ वही शामिल करेंगे जो उस पर्टिकुलर सब क्लास के हवाले से स्पेसिफिक होंगे, उसी के लिए होंगे, उसके अलावा उसमें शामिल नहीं होंगे. तो
we can further explain this concept. Each member of a subclass is also a member of the superclass. When we basically represent superclasses and subclasses, to keep in mind ki jo superclass hoti hai wo uski generalization hoti hai, theek hai, aur वो जो उसकी जो स्पेशलाइजेशंस होती हैं, मसलन जैसे मैंने बात किया कि स्टाफ जो है दैट इज़ अ जनरलाइजेशन और सुपर क्लास, ठीक है। तो स्टाफ के अंदर हमें कौन से एट्रीब्यूट्स रखेंगे, ऐसे एट्रीब्यूट्स जो सबके लिए कॉमन है। जैसे आप देख सकते हैं, मसलन आप कहें जी जैसे हमारा स्टाफ नंबर है दैट इज़ कॉमन टू ईच, मतलब चाहे वो मैनेजर है, चाहे वो स्टाफ है, किसी भी तरह का असिस्टेंट है, सुपरवाइज़र है, सेक्रेटरी है, सबके लिए स्टाफ नंबर चाहिए हमें। हमें उसका नेम चाहिए, चाहे फर्स्ट नेम लास्ट नेम की बात करें आप, हमें उसकी पोजीशन चाहिए, वो सबके लिए हमें कैप्चर करनी है, उसकी सैलरी चाहिए, ठीक है। लेकिन अब हम देखते हैं कि इसको हमने एज अ सुपर क्लास बना लिया स्टाफ को, ठीक है। लेकिन हम कहते हैं जी मैनेजर के कुछ एक्स्ट्रा एट्रीब्यूट्स भी हैं जो कि अगर हम उसमें शामिल करेंगे उस एंटिटी में, तो फिर तो बहुत सारे लोग जो मैनेजर नहीं है उसके लिए फिर हमारी वो इन्फॉर्मेशन तो नहीं जाएगी। मसलन फ़र्ज़ करें अगर आप रिलेशनल मॉडल की बात करें, तो मैं आपको थोड़ी देर में एग्जांपल भी दिखाऊंगा, तो उसमें आप देखते हैं कि अगर मैं सारे लोगों को एक एंटिटी टाइप के थ्रू रिप्रेजेंट करता हूं, तो उसमें नुकसान क्या होगा कि उसमें आपकी बहुत सारी ऐसी फील्ड्स जो फिर स्पेसिफिक हैं कुछ रोल्स के हवाले से, वो फिर वेस्ट होंगी। लेकिन ये जो आपका जनरलाइजेशन स्पेशलाइजेशन का कॉन्सेप्ट है, ये हमें हेल्प करता है इस फिनोमेना में, और इट गिव्स यू अ बेटर वे टू रिप्रेजेंट आवर डाटा मॉडल, और इसकी मदद से हम फिर जो है वो ज़्यादा बेहतर तरीके से जो है वो इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि जी मैनेजर, हम कहते हैं मैनेजर इज अ सब क्लास, इसी तरह हम कहते हैं जी सेल्स पर्सनल और सेल्स मैनेजर इज़ अ सब क्लास, ठीक है। इसी तरह हम कह सकते हैं जी सेक्रेटरी एक सब क्लास है, क्यों, क्योंकि इनके ये हैं तो स्टाफ ही, लेकिन इनके कुछ एडिशनल एट्रीब्यूट्स हैं जो हम, या इनकी कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन है जो कि हम अपने पास कैप्चर करना चाह रहे हैं, तो वी कुड से कि ये हमारी सब क्लास है। लेकिन कीप इन माइंड कि चाहे मैनेजर है, चाहे सेक्रेटरी है, दे आर आल्सो मेंबर ऑफ स्टाफ, वो स्टाफ भी हैं। तो एक बात आपने जहन में रखनी है कि हर जो सब क्लास है उसका एक जो मेंबर होगा दैट विल बी अ मेंबर ऑफ द सुपर क्लास एज वेल, ठीक है जी। तो आपका जो एक सब क्लास का मेंबर है दैट इज आल्सो अ मेंबर ऑफ सुपर क्लास। इन अदर वर्ड्स द एंटिटी इन द सब क्लास इज द सेम एंटिटी इन द सुपर क्लास, ठीक है। मतलब कोई उसमें फर्क नहीं है, लेकिन कुछ फर्क है थोड़ा सा जो हम डिफ्रेंशिएट करेंगे, वो किस तरह के उसके कुछ एडिशनल एट्रीब्यूट्स हैं, तो या उनके रोल के हवाले से कुछ एडिशनल चीज़ें हैं जो हमें चाहिए। और मैनेजर या सुपरवाइजर जैसे उनकी बात करें तो बोथ आर बेसिकली मेंबर ऑफ स्टाफ, सो अगर हम इनको सब क्लासेस के तौर पर लेते हैं तो स्टिल दे आर ऑल्सो मेंबर ऑफ द स्टाफ सुपर क्लास। अच्छा, अब एक और चीज़ जो आपको क्लियर होनी चाहिए कि हमेशा जब भी हम ये सुपर क्लास सब क्लास का रिलेशनशिप देखेंगे तो इट विल बी ऑलवेज 1:1 एंड इट इज़ कॉल्ड अ सुपर क्लास सब क्लास रिलेशनशिप। तो ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक है इस हवाले से। अब देर इज अ पॉसिबिलिटी दैट मसलन आप देखें, आपने करना क्या है कि आप ये जो सुपर क्लासेस सब क्लासेस बनानी है, अगेन यू नीड टू आइडेंटिफाई के देर इज़ अ नीड टू रिप्रेजेंट योर ईआर मॉडल इन सच अ वे कि जी आपको ज़रूरत है कि आप सुपर क्लासेस सब क्लासेस डिफाइन करें। मतलब अगर आपने ख़ुद से देखना होगा, ठीक है, तो देर माइट बी सम सुपर क्लासेस दैट कैन कंटेन ओवरलैपिंग सब क्लासेस, ठीक है जी। ओवरलैपिंग से सब क्लासेस से क्या मुराद है कि मसलन अ मेंबर ऑफ अ स्टाफ फॉर एग्जांपल हु इज बोथ अ मैनेजर एंड अ मेंबर ऑफ सेल्स पर्सनल, ठीक है, कि मसलन एक सेल्स मैनेजर जो होगा, सेल्स मैनेजर विल बी अ बेसिकली सब क्लास ऑफ बोथ जो है आपके मैनेजर का और सेल्स पर्सनल दोनों का होगा। तो उसमें दोनों के जो एट्रीब्यूट्स हैं दैट विल बी बेसिकली कि मैनेजर की भी उसमें जो एट्रीब्यूट्स आएंगे और जो सेल्स पर्सनल के हवाले से हैं कोई स्पेसिफिक एट्रीब्यूट्स जो कि अगेन सब क्लासेस थी आपकी स्टाफ की, तो इस किस्म की सिचुएशन में मैं आगे एग्जाम्पल्स में इस चीज़ को होपफुली ज़्यादा अच्छे तरीके से आपको क्लियर करूँगा, देन इट वुड बी ओके।
अब एक चीज ध्यान में रखनी है कि जो आपका ये जो सुपर क्लास सब क्लास है इट इट एक्ट्स एज अ पेरेंट चाइल्ड भी, इसको भी समटाइम्स कहते हैं कि जी आपका ये रिलेशनशिप है. कीप इन माइंड, अब नॉट एवरी मेंबर ऑफ अ सुपर क्लास नीड टू बी मेंबर ऑफ अ सब क्लास. मतलब ये भी एक कैरेक्टरिस्टिक है कि आप जरूरी नहीं है कि जो हर सुपर क्लास का मेंबर है दैट मस्ट बी अ मेंबर ऑफ द सब क्लास. मतलब इट इज नॉट मैंडेटरी एट ऑल. लाइक देखें, हमने फर्ज करें हमने तीन हमने एक सुपर क्लास देखी, एक एंटिटी टाइप जो सारे कॉमन एट्रीब्यूट्स मेंटेन कर रही थी. जैसे हमने कहा जी स्टाफ है, हमने उससे आगे दो सब क्लासेस डिफाइन की, एक मैनेजर की, एक मे बी सुपरवाइजर की या सेक्रेटरी की. अब जो बंदे मैनेजर या सुपरवाइजर या सेक्रेटरी नहीं है, ठीक है, असिस्टेंट है मे बी, तो उनके लिए तो जरूरी नहीं है, वो तो सुपर क्लास में आएंगे वो, लेकिन उनके लिए जरूरी नहीं है कि वो मैनेजर या मतलब जिनका जिनकी पोजीशन जो है वो मैनेजर सुपरवाइजर या सेक्रेटरी नहीं है, तो दे नीड नॉट टू बी द मेंबर ऑफ दीज सब क्लासेस. तो इट इज नॉट मैंडेटरी एट ऑल फॉर एनी मेंबर ऑफ द सुपर क्लास के जी इट इज इट मस्ट बी अ मेंबर ऑफ द सब क्लास. ठीक है जी. तो मेंबर्स ऑफ स्टाफ विदाउट अ डिस्टिंक्ट जॉब रोल सच एज मैनेजर और मेंबर ऑफ सेल्स पर्सनल. तो आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा. मैं इन चीज़ों को फिर आपको एक दफ़ा जब मैं डायग्राम दिखाऊंगा तो वहां पे फिर एक्सप्लेन करूंगा. अब सुपर क्लासेस और सब क्लासेस की रिप्रेजेंटेशन करते क्यों हैं, तो मतलब ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमें पता हो कि व्हाई वी नीड टू बेसिकली रिप्रेजेंट आवर एंटिटी टाइप्स इन सच अ वे, हमें क्या ज़रूरत है. तो कीप इन माइंड कि जी जो हमारी सुपर क्लासेस एंड सब क्लासेस आर यूज्ड टू अवॉइड डिस्क्राइबिंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्टाफ विद पॉसिबली डिफरेंट एट्रीब्यूट्स विद इन अ सिंगल एंटिटी. के मसलन देयर कुड बी पॉसिबिलिटी, जैसे हमने कहा जी मैनेजर फर्ज करें, देखें वी स्टार्टेड विद अ स्टाफ एंटिटी टाइप, कि जी हमने कहा जी एक स्टाफ की एक एंटिटी टाइप है. स्टाफ की बेसिक हमने कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स देखी, हमने कहा जी स्टाफ नंबर है, नेम है, पोजीशन है, सैलरी है एंड सो ऑन, उसका एड्रेस है, टेलीफोन नंबर, ये सारे उसकी कॉमन. लेकिन देखें मैनेजर जिसकी पोजीशन है ना, मैनेजर को बोनस भी मिलता है, मैनेजर की स्टार्ट डेट भी होती है कि किस टाइम से वो मैनेजर बना. इसी तरह कोई सेल्स पर्सनल है तो उसके में भी कोई एक्स्ट्रा फीचर्स हो सकते हैं, एट्रीब्यूट्स हो सकते हैं जो हम इंटरेस्टेड हों. जैसे कि वो सेल्स के लिए जाता है तो उसको शायद कार का अलाउंस भी मिलता है, उसको कोई सेल्स के ऊपर परसेंटेज भी मिलता है, बोनस भी मिलता है एंड सो ऑन, मतलब जो कुछ ऐसे. लेकिन जब हम इन सारी चीज़ों को एक ही एंटिटी में रिप्रेजेंट करने की कोशिश करेंगे तो फिर होगा क्या कि जैसे मैंने आपको बताया कि जी देयर माइट बी, मतलब जो लोग इस पोजीशन वाले नहीं है, जो मैनेजर नहीं है और जो सेल्स मैनेजर नहीं है, तो इट मींस उनके लिए जो इन एट्रीब्यूट्स की वैल्यू है फिर वहां पे तो कुछ भी नहीं आएगा. तो इट मींस वी विल बी वेस्टिंग अ लॉट ऑफ स्पेस. तो ये एक अच्छा अंदाज नहीं होगा. देयर विल बी मेनी नल्स इन्वॉल्व. ठीक है, तो वी नीड टू रिप्रेजेंट दिस इंफॉर्मेशन इन अ बेटर वे. तो अब इसी तरह जो है हम ये भी देखते हैं कि हमारे जो कुछ रिलेशनशिप्स होते हैं वो फिर कुछ खास उसके सब क्लासेस के साथ ही होते हैं. मसलन देखें जैसे सेल्स पर्सनल है, यस, वो बेसिकली इट हैज़ अ स्पेसिफिक रिलेशनशिप विद कार, एक हमारी एंटिटी टाइप हो सकती है. तो मतलब वो चूंकि सेल्स के लिए जाता है तो वो कार यूज करता है, तो मतलब देयर कुड बी सम रिलेशनशिप्स दैट आर नॉट बेसिकली दैट डजंट इंक्लूड दी सुपर क्लासेस, वो उनके साथ नहीं बनता लेकिन किसी एक सब क्लास के साथ बनता है. बट व्हेन यू नीड टू रिप्रेजेंट दैट रिलेशनशिप, जब आपने फिर सुपर क्लासेस सब क्लासेस नहीं है तो फिर थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है कि आपको वो फिर क्लियरली डिफाइन करना पड़ता है कि ये सिर्फ इन रोल्स के साथ ये रिलेशनशिप है. लेकिन जब आप ये सुपर क्लासेस सब क्लासेस का ये कॉन्सेप्ट यूज करेंगे तो देन यू कैन रिप्रेजेंट दीज दिस टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन वेरी इजीली. वो ज्यादा एक बेहतर अंदाज में जो है आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं.
मिसाल के तौर पे अब इस एग्जांपल को समझने के लिए आप अगर इस डायग्राम को देख लें तो सपोज वी वर सपोज टू कैप्चर द इंफॉर्मेशन अबाउट द स्टाफ एंटिटी एंड वी डिसाइडेड कि जी हम स्टाफ की एक ही एंटिटी लेंगे राइट तो अब आप देखें कि हमने वो तमाम जो है एट्रीब्यूट्स लिख लिए स्टाफ नंबर नेम पोजिशन सैलरी मैनेजर स्टार्ट डेट बोनस सेल्स एरिया कार अलाउंस टाइपिंग स्पीड अब देखें जो पहले चार एट्रीब्यूट हैं स्टाफ नंबर से लेके सैलरी तक ये तमाम एट्रीब्यूट जो हैं वो तमाम स्टाफ के हवाले से कॉमन है हम हर स्टाफ मेंबर के लिए जो है ये कैप्चर करेंगे और ये आप देख रहे हैं कि इसमें हर एक कहीं पे भी कोई नल नज़र नहीं आ रहा लेकिन आप देखें उससे अगले जो दो एट्रीब्यूट हैं जिसमें मैनेजर स्टार्ट डेट है और बोनस है दैट इज़ बेसिकली कंसर्न ओनली विद द मैनेजर उन्हीं लोगों के लिए इसका डाटा कैप्चर करेंगे जो मैनेजर्स होंगे तो आप देख सकते हैं सिर्फ दो टपल्स या रोज ऐसी हैं जैसे SL21 जॉन वाइट है और SG5 सुजैन ब्रांड है जिनके जो मैनेजर्स हैं और उनकी इंफॉर्मेशन हम कर रहे हैं बाकी सारे लोगों के लिए नल आ रहा है तो मतलब यू कैन इमेजिन के इफ देयर एग्जिस्ट बहुत सारे रिकॉर्ड्स हैं वहां पे मसलन हजारों की तादाद में आपके एम्प्लॉयज तो आप देख सकते हैं कि कितनी स्पेस जो फिर आपकी वेस्ट होगी एंड यू हैव टू डिजाइन अ डेटाबेस जो कि इस किस्म का नहीं है कि आपकी बहुत ज्यादा स्पेस जो है वो वेस्ट हो रही हो या इस किस्म की सिचुएशन जो है वो क्रिएट हो रही हो तो मतलब ये एक अच्छा ईआर मॉडल फिर नहीं होगा अगली अगर हम तीन दो एट्रीब्यूट्स को मजीद देखें जिसमें एक सेल्स एरिया है और एक कार अलाउंस है तो दैट इज कंसर्न ओनली विद द सेल्स पर्सनल के जो सेल्स के लोग हैं सिर्फ उनके साथ है कि उनको एक सेल्स एरिया स्पेसिफाई किया जाता है अलॉट किया जाता है असाइन किया जाता है और उनको कार अलाउंस मिलता है ताकि वो वहाँ पे जाते हैं एंड सो ऑन तो अब आप देख सकते हैं कि सिर्फ दो सेल्स हमारे सेल्स के साथ कंसर्न लोग थे जिनमें SG66 है और SL31 है तो इन मतलब दो एट्रीब्यूट्स के लिए सिर्फ इन्हीं लोगों का डाटा कैप्चर हो रहा है बाकी सारे नल्स आ रहे हैं इसी तरह जो आखिरी एट्रीब्यूट है दैट इज टाइपिंग स्पीड दैट इज ओनली कंसर्न विद द सेक्रेटरी कि जो सेक्रेटरी होती है उसने टाइपिंग करनी होती है तो उसके लिए फिर हमें रखना पड़ता है जी कि इसकी कितनी है टाइपिंग स्पीड ताकि हम उसकी परफॉर्मेंस या उसके हवाले से देख सकें तो देयर ओनली एग्जिस्ट सिंगल सेक्रेटरी दैट इज स्टुअर्ट स्टर्न और उसका जो टाइपिंग स्पीड है 100 है अब देखें बाकी तमाम एम्प्लॉयज जो सेक्रेटरी नहीं है तो उनके लिए अब ये जो है वो फील्ड जो है वो क्या होगी बाकी नल होंगी सिर्फ इसके लिए जो है ये एक वैल्यू आएगी तो मतलब आपने फिर अब व्हाट यू कैन डू के इंस्टेड ऑफ having such kind of representation what you can do ke you can come up with the super class sub class concept specialization generalization to phir usse aap zyada behtar tarike se represent kar payenge aur aap ka wo design jo hai wo zyada effective hoga okay ab keep in mind ke there are two important reasons for introducing the concepts of the super classes and sub classes and what are these it the first reason is that it avoids describing similar concepts more than once ke maslan ek hi cheez ko aap ek se zyada dafa jo hai wo phir represent nahi karte thereby saving time for the designer and making the ER diagram more readable and your diagram becomes more readable and you don't need to express maslan ab hum ye bhi kar sakte the ki hum ji staff alag ek entity bana le aur hum manager ki entity ek alag bana le and so on to matlab hum bar bar phir usko repeat kar rahe hote to ye cheez ab hum nahi kar rahe when we will be using super class sub class theek hai रिलेशनशिप इसी तरह दूसरी चीज़ ये है कि जो आपका ये इन्हेंस्ड ईयर मॉडलिंग है या ये जो सुपर क्लास सब क्लास कॉन्सेप्ट है इट एड्स मोर सिमेंटिक इन्फॉर्मेशन टू द डिज़ाइन इन अ फॉर्म दैट इज फेमिलियर टू द मैनी पीपल राइट के जी मसलन हमें पता है कि मैनेजर इज अ मेंबर ऑफ स्टाफ या फ्लैट इज अ टाइप ऑफ प्रॉपर्टी सो मतलब इनके जो ये मीनिंग्स हैं दैट आर वेरी ईजीली अंडरस्टैंडेबल ये बहुत मतलब एक ऐसे वे में हमें इंफॉर्मेशन या मीनिंग्स या उसके जो मैसेज कन्वे करते हैं दैट इज़ बेसिकली फैमिलियर टू एवरीबॉडी कोई इसमें ऐसी चीज़ नहीं है कि जैसे हम कहते हैं जी मैनेजर इज़ अ स्टाफ राइट कि जी मैनेजर स्टाफ ही होता है इसी तरह हम कहते हैं जी जो हमारा फ्लैट है इज़ अ टाइप ऑफ
प्रॉपर्टी, तो मतलब दिस कुड बी द एग्जाम्पल्स फॉर द ड्रीम होम, लेकिन यू हैव टू लुक फॉर योर सिस्टम जिसके अंदर भी आप काम कर रहे हैं कि कौन सी सुपर क्लासेस होंगी, कौन सी सब क्लासेस होंगी। अच्छा, एक और जो स्पेशलाइजेशन और जो है इसके अंदर कॉन्सेप्ट है वो ये है कि जो आपके सुपर क्लास होती है उसके एट्रीब्यूट्स दैट आर ऑटोमेटिकली इनहेरिटेड टू द सब क्लास के जी, मतलब ये अब हमें यही बताता है कि जो एट्रीब्यूट्स अब सुपर क्लास के होंगे वो हमें दोबारा रिपीट करने की जरूरत नहीं होती सब क्लास के अंदर, क्योंकि हम एज्यूम करते हैं कि जी आपके जो सुपर क्लास के एट्रीब्यूट्स हैं जो भी क्लासेस उससे इनहेरिट हुई हैं उसके साथ उसकी सब क्लासेज हैं वो ऑटोमेटिकली उसमें जो है वो अवेलेबल हो जाएंगे। तो एन एंटिटी इन अ सब क्लास रिप्रेजेंट्स द सेम रियल वर्ल्ड ऑब्जेक्ट एज इन द सुपर क्लास एंड मे पोजेस सब क्लास स्पेसिफिक एट्रीब्यूट्स as well as those associated with the super class. So, मतलब it should be very clear कि जो आपकी super class होती है उसके तमाम attributes जो हैं, मतलब जो sub class है that is also a type of super class, मतलब वो उसी की एक type है, लेकिन that sub class will include all the attributes from the super class plus जो सब क्लास के कुछ अपने एडिशनल जो एट्रीब्यूट्स हो सकते हैं जो सिर्फ उसी से रिलेटेड हो सकते हैं। तो मतलब इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट कि आपको पता होना चाहिए कि वो जो तमाम एट्रीब्यूट हैं जो सुपर क्लास के हैं वो भी इसके अंदर इनहेरिट हो जाते हैं। और एक बात जहन में रख लें कि जो सब क्लास होती है इट्स एन एंटिटी इन इट्स ओन राइट, तो मतलब जो सब क्लास है वो भी एक एंटिटी है, राइट? बेशक वो उस टाइप की है, वो उससे डिराइव हुई है, लेकिन अब इस एंटिटी के आगे फर्दर अगर आप सब क्लासेस बनाना चाहें तो यू कैन डू दैट, मतलब कोई इसमें रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि ये एक सब क्लास है तो इससे आगे सब क्लासेस नहीं बन सकती, इसमें कोई मसला नहीं है क्योंकि वो एक खुद से एक एंटिटी है, तो वो आगे फिर उससे फर्दर सब क्लासेस आप बनाना चाहें तो मतलब हायरार्की आपकी जितना भी आप उसको आगे लेके जाना चाहें जो एग्जिस्ट करती है वो आप कर सकते हैं, इसमें किसी किस्म की कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। जो आपकी कोई भी एंटिटी होती है, ठीक है, और उसकी सब क्लासेस हैं और फिर आगे फर्दर सब क्लासेस है, इसको जो है हम टाइप हायरार्की भी कहते हैं, ठीक है, एंड देर आर डिफरेंट टाइप हायरार्कीज, उनको जो हम मुख्तलिफ किस्म के नाम देते हैं जैसे स्पेशलाइजेशन हायरार्की है, जनरलाइजेशन हायरार्की है या इज आ हायरार्की है। तो हम इन चीज़ों को बड़ी डिटेल से डिस्कस करेंगे कि मसलन व्हेन देयर इज़ अ रिलेशनशिप बिटवीन अ सुपर क्लास एंड अ सब क्लास तो देयर कैन एग्जिस्ट अ स्पेशलाइजेशन हायरार्की या जनरलाइजेशन हायरार्की, या हम देखेंगे कि इज आ हायरार्की भी एग्जिस्ट कर सकती है। कीप इन माइंड के एक सब क्लास मसलन नॉर्मली रियल लाइफ में तो ऐसा होता है कि एक जो चाइल्ड है उसके हमेशा पेरेंट एक ही होंगे, ठीक है, लेकिन देर इज़ अ कॉन्सेप्ट के जी मसलन इसके अंदर के जो मल्टीपल इनहेरिटेंस का भी है कि आपकी एक जो सब क्लास है दैट कुड बेसिकली बिलोंग टू डिफरेंट सुपर क्लासेस, के जी अ सब क्लास विद मोर देन वन सुपर क्लास इज कॉल्ड अ शेयर्ड सब क्लास, और ये मल्टीपल इनहेरिटेंस का एक कॉन्सेप्ट है कि मसलन जो है इसके पेरेंट्स ज़्यादा भी हो सकते हैं, तो मतलब ये रियल लाइफ में तो ऐसा नहीं होता लेकिन हम देखते हैं कि बाज़ औक़ात कुछ सिचुएशंस हमारी ऐसी आती हैं कि हमें इस तरह उसको रिप्रेजेंट करना पड़ता है। मैं आपको एग्जाम्पल आगे दिखाऊँगा तो उसमें आपको ये सारे एग्जाम्पल्स के साथ ये चीज़ें क्लियर करेंगे। जो स्पेशलाइजेशन है, अब हम फॉर्मली इन चीज़ों को डिफाइन कर लेते हैं, आई होप कि आपको बेसिक कॉन्सेप्ट, ये इतना मुश्किल कॉन्सेप्ट नहीं है तो आपको समझ आ गया होगा। हम स्पेशलाइजेशन को डिफाइन फॉर्मली करते हैं, द प्रोसेस ऑफ मैक्सिमाइजिंग डिफरेंसेस बिटवीन मेंबर्स ऑफ एन एंटिटी टाइप बाय आइडेंटिफाइंग देयर डिस्टिंग्विशिंग कैरेक्टरिस्टिक्स, के जी स्पेशलाइजेशन यही है कि हमें किसी एक एंटिटी टाइप की जो अक्रेंसेज हैं उनके दरमियान जो डिफरेंसेज हैं उनको हमने खुद से मैक्सिमाइज करना है ताकि हम उसको डिफरेंशिएट ईजिली कर सकें जो उसकी बाकी अक्रेंसेज हैं उनसे। तो स्पेशलाइजेशन इज़ अ टॉप डाउन अप्रोच, कीप इन माइंड टू डिफाइनिंग अ सेट ऑफ सुपर क्लास, मसलन जो स्पेशलाइजेशन है वो हम एक टॉप से शुरू करते हैं, एक मेन एंटिटी टाइप से शुरू करते हैं, सुपर क्लास से शुरू करते हैं और फिर आगे उसकी स्पेशलाइजेशन बताते हैं इन द फॉर्म ऑफ सब क्लासेज एंड देयर रिलेटेड सब क्लासेज। दिस
of subclasses is defined on the basis of some distinguishing characteristics of the entities in the superclass. So keep in mind that specialization kaise hogi. Jaise dekhe manager hai. Manager ko humne ek specialization of a staff hai. So hum ye kehte hain ji ki manager ke kuch attributes hain, jaise manager start date hai aur uska bonus hai. These are the attributes, uske jo distinguishing characteristics hain, jo ke ek aam staff se usko distinguish karte hain. इसी तरह हमने देखा जी सेल्स पर्सनल जो है दैट इज डिस्टिंग्विश्ड बाय द अदर स्टाफ मेंबर्स थ्रू सम एडिशनल एट्रीब्यूट्स लाइक कार अलाउंस उसको कितना मिलता है और उसको एक सेल्स एरिया कौन सा असाइन होता है. तो मतलब ये वो एट्रीब्यूट्स ऐसे होंगे जो सिर्फ उस सेल्स पर्सनल के हवाले से होंगे, इनका आम स्टाफ जो बाकी स्टाफ है उससे कोई लेना देना नहीं होगा. तो स्पेशलाइजेशन ये है कि हम कोई एडिशनल एट्रीब्यूट्स देखते हैं दैट आर डिफरेंट फ्रॉम दी अदर अक्रेंसेज ऑफ दैट एंटिटी टाइप. अब अगर इस डायग्राम को देखें और देखें, अब हमने कॉन्सेप्ट सीख लिया, अब हम देखेंगे इस कॉन्सेप्ट को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं एनहांस्ड ईआरडी के अंदर. तो हम देखते हैं कि जो स्टाफ की एंटिटी है, बाकी ये ऑलमोस्ट वही सारी चीज़ें, लेकिन आप अब देखें कि जो स्टाफ की एंटिटी है उसके नीचे एक एरो लगा हुआ है. और कीप इन माइंड ये जो एरो होता है दैट रिप्रेजेंट जी जनरलाइजेशन स्पेशलाइजेशन कॉन्सेप्ट, ठीक है. और इस एरो की जो डायरेक्शन होनी चाहिए, जो एरो का हेड होना चाहिए, दैट शुड बी टूवर्ड्स जो आपकी सुपर क्लास है उसकी तरफ होना चाहिए. और उससे एक लाइन आ रही है नीचे. और अब आप देख रहे हैं कि तीन सब क्लासेस आपने डिफाइन कर दिए हैं. एक मैनेजर है, और देखें मैनेजर के अंदर अब आपने मैनेजर स्टार्ट डेट और बोनस जो उसके एडिशनल एट्रीब्यूट्स हैं जो इससे रेलेवेंट हैं इसी सब क्लास से. इसी तरह सेल्स पर्सनल और सेल्स एरिया जो है और कार अलाउंस इसके एट्रीब्यूट्स हैं. इसी तरह सेक्रेटरी के हवाले से हमने टाइपिंग स्पीड का एट्रीब्यूट जो शामिल कर लिया. बाकी जो तमाम एट्रीब्यूट्स हैं जो कि स्टाफ के आपके एंटिटी टाइप में हैं वो सारे के सारे ऑटोमेटिकली इसमें अवेलेबल होंगे, क्योंकि ये जो सब क्लासेस हैं ये इस सुपर क्लास की मदद से आई हैं. अब इसमें एक और दो चीज़ें जो हम देखते हैं कि हम इसमें हमें ये जो कर्ली ब्रेसेस के अंदर ऑप्शनल और एंड नज़र आ रहा है ये पार्टिसिपेशन और डिसजॉइंट कॉन्स्ट्रेंट्स हैं जो कि एनहांस्ड ईआर डायग्राम के हवाले से कॉन्स्ट्रेंट्स हैं. हम आगे जाके इनको डिस्कस करेंगे, लेकिन फिलहाल आप सिर्फ इस डायग्राम को इस हवाले से देखें कि हाउ यू रिप्रेजेंट स्पेशलाइजेशन जनरलाइजेशन, कि सुपर क्लास के साथ एक एरो लगाते हो आप और एरो का हेड हमेशा सुपर क्लास की तरफ पॉइंट करना चाहिए, और फिर आप नीचे जितनी भी आपकी सब क्लासेस हैं वो आप डिफाइन कर देते हो और उनके जो डिस्टिंग्विशिंग करेक्टरिस्टिक्स हैं मींस के जो ऐसे एट्रीब्यूट जो सिर्फ इन सब क्लासेस से रेलेवेंट हैं वो आप उसके अंदर लिख लेते हो. तो ये आपकी तीन सब क्लासेस आपको नज़र आ रही हैं और एक जो है सुपर क्लास. बाकी आप इनके दरमियान जो फिर डिफरेंट रिलेशनशिप्स हैं वो हमेशा वन टू वन का होगा. वो आपको हमने कह दिया था कि हमेशा जो आपकी सब सुपर क्लास सब क्लास का रिलेशनशिप है दैट इज़ वन टू वन, और हम इसको इस तरह रिप्रेजेंट करते हैं. अब यही चीज़ यहाँ पे डिस्कस हो रही है जी कि आप कैसे इन चीज़ों को करते हो कि आपका वो जो एरो हेड होता है, आपकी दो चीज़ें और पार्टिसिपेशन और आपके डिसजॉइंट जो आपका कॉन्स्ट्रेंट है जिनको हम आगे डिस्कस करेंगे. तो ये सारी चीज़ें जो है इसकी डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन आपकी इस तरह होती है. अब जो दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि अब आप ये भी देख सकते हैं कि एक किसी भी एंटिटी टाइप से बहुत सारी सब क्लासेस बन सकती हैं, ठीक है. मसलन इस डायग्राम को आप गौर से देखें तो एक सुपर क्लास है हमारी स्टाफ की जिसके कुछ कॉमन एट्रीब्यूट्स हैं, स्टाफ नंबर, नेम, पोजीशन, सैलरी. अब आप ये देखें कि इससे दो डिफरेंट तरह की सब क्लासेस बन रही हैं. एक हम बना रहे हैं कि जो जॉब रोल के हवाले से स्पेसिफिक के जी मसलन वो मैनेजर हो सकता है, सेल्स पर्सनल हो सकता है या सेक्रेटरी हो सकता है, ठीक है. अब इसी तरह जो आपका एक और इसकी सब क्लासेस हो सकती हैं मींस के हर जो एम्प्लॉय होगा, हर जो स्टाफ होगा दैट कुड बी अ फुल टाइम एम्प्लॉय या स्टाफ मेंबर या पार्ट टाइम हो सकता है, ठीक है. अब दो तीन चीज़ें जो हमने पहले डिस्कस की थी अब इस डायग्राम की मदद से देख लेते हैं. पहली बात ये देखें कि जो हमारी मैनेजर है या सेल्स पर्सनल है या सेक्रेटरी है दैट इज़ आल्सो टाइप ऑफ अ स्टाफ मेंबर. तो ये आपको एक क्लियर होना चाहिए कि ये अलग से कोई नहीं है लेकिन इट इज़ अ टाइप ऑफ स्टाफ
दूसरी बात यह कि हर जो स्टाफ की एंटिटी अकरेंस है उसके लिए जरूरी नहीं है कि वो मैनेजर हो, सेल्स पर्सनल हो या सेक्रेटरी हो, ये हमने ऑलरेडी बात की थी। इट मींस के मतलब जो जिनके जॉब रोल इन तीन के अलावा हैं, मैनेजर या सेल्स पर्सनल या सेक्रेटरी नहीं है, तो वो भी तो हैं तो स्टाफ, लेकिन उनके लिए जरूरी नहीं है कि वो इसका जो है वो हिस्सा हूँ इन सब क्लासेस का। तो ये भी एक चीज़ हमने उधर सीखी थी जो अब हमने इसको देख लिया है। अब अगेन देखें कि आपके इधर जो कंस्ट्रेंट्स हैं जो ईआर मॉडल के हवाले से, एनहांस्ड ईआर मॉडल के हवाले से, इसमें कर्ली ब्रेसेस में ऑप्शनल और एंड है, ये जॉब रोल सब क्लासेस के लिए, और जो एम्प्लॉयमेंट का कॉन्ट्रैक्ट है उसके सब क्लासेस के हवाले से मैंडेटरी और है। हम इनको अगले थोड़ी स्लाइड्स में इनको डिस्कस करते हैं कि ये जो कॉन्स्ट्रेंट्स होते हैं ये क्या हैं और किस तरह काम करते हैं। इसके अलावा आप ये देख सकते हैं कि अगर कोई सब क्लासेस हैं तो जैसे हमने पहले डिस्कस किया था कि सब क्लासेस के आगे फर्दर सब क्लासेस हो सकती हैं, इसमें कोई इशू नहीं है। तो मसलन हमने एक जो शेयर्ड सब क्लासेस की बात की थी कि जी आपकी ऐसी सब क्लास जो है आपकी एंटिटी टाइप्स या करेंसेस जो खुद एक से ज़्यादा सब क्लासेस से इनहेरिट कर रही हो अपनी, तो मसलन ये ऐसी जो है ये मल्टीपल इनहेरिटेंस कहलाती है या इसको शेयर्ड सब क्लास कहते हैं। तो आप अगर अपनी डायग्राम को इसको गौर से देखें तो फर्स्ट लेवल पे हमने क्या डिफाइन किया, स्टाफ सब सुपर क्लास थी, और तीन सब क्लासेस हमने डिफाइन की, मैनेजर, सेल्स पर्सनल और सेक्रेटरी। अब जो सेल्स मैनेजर है एक ऐसी पोजीशन है विच इंक्लूड्स बोथ कैरेक्टरिस्टिक्स फ्रॉम द मैनेजर प्लस सेल्स पर्सनल, तो इट मींस के इट इज इनहेरिटेड फ्रॉम टू पेरेंट्स, जो दो सुपर क्लासेस हैं उनसे ये मतलब वो इनहेरिट हुआ है, तो इसलिए इसको शेयर्ड सब क्लास कहते हैं। और आप इसके लिए भी देखें कि एरो जो है वो दोनों तरफ है, सेल्स पर्सनल की तरफ भी एक एरो हमने लगाया स्पेशलाइजेशन जनरलाइजेशन का, और मैनेजर पे भी लगाया। इसी तरह जो सेक्रेटरी है उसकी एक और हम फर्दर जो है वो डिवीजन कर सकते हैं, उसकी असिस्टेंट सेक्रेटरी हो सकती है, और उसमें आप देख सकते हैं कि जी आपका उसकी जो स्टार्ट डेट एक एडिशनल एट्रीब्यूट है जो उसके हवाले से है। तो मतलब आपने अब कीप इन माइंड के मैंने जैसे बताया कि ये एक ऑप्शनल स्टेप है, जो कि अगर आपका जो है वो जो आपका सिस्टम है उसको अगर आप बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ ईयर मॉडल के थ्रू नहीं रिप्रेजेंट कर पा रहे, ऐसी इंफॉर्मेशन है जो इस सुपर क्लासेस सब क्लासेस के हवाले से है और आप ज़्यादा बेहतर तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, तो देन यू शुड यूज़ ईईआर इन्हेंस्ड एंटिटी रिलेशनशिप मॉडल, अदरवाइज मतलब आपके ऊपर कोई कंपल्शन नहीं है कि आप इसको यूज़ करें। तो ये हमने कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट और हमने देख लिया कि कैसे स्पेशलाइजेशन और जनरलाइजेशन को या सुपर क्लासेस सब क्लासेस को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं यूजिंग इन्हेंस्ड एंटिटी रिलेशनशिप मॉडल। जो कॉन्स्ट्रेंट्स हैं अब जो स्पेशलाइजेशन जनरलाइजेशन के हवाले से स्पेसिफिक हैं वो दो तरह के हैं। पहला जो कॉन्स्ट्रेंट है दैट इज़ कॉल्ड पार्टिसिपेशन कॉन्स्ट्रेंट, ठीक है, हम इन दोनों दो तरह के कॉन्स्ट्रेंट्स हैं इनको हम डिटेल से देखेंगे, लेकिन पार्टिसिपेशन कॉन्स्ट्रेंट नाम से जाहिर है, ठीक है। व्हाट डज इट मीन, इसको क्या मतलब आपके जहन में इससे क्या आता है कि कौन सा जो ऊपर वाला है वो उसको पार्टिसिपेट करना चाहिए नीचे वाली सब क्लासेस के अंदर, तो सुपर क्लास सब क्लास के हवाले से ये। तो अगर फॉर्मल इसकी डेफिनेशन देखें तो इट डिटरमिन्स वेदर एवरी मेंबर इन द सुपर क्लास मस्ट पार्टिसिपेट एज अ मेंबर ऑफ अ सब क्लास, के मतलब आया के जी जो सुपर क्लास का एक मेंबर है, सुपर क्लास के मेंबर से क्या मुराद कि जो उसकी एक अकरेंस है उसके लिए जरूरी है कि इट शुड बी बेसिकली पार्टिसिपेट इन द सब क्लासेस एज वेल, कोई इसके लिए ऊपर कंपल्शन है, तो दो पॉसिबिलिटीज इसके अंदर पार्टिसिपेशन के हवाले से हम डिफाइन कर सकते हैं, एक मैंडेटरी है और एक ऑप्शनल है। नाम से जाहिर है कि मसलन ऐसी सिचुएशन जब सुपर क्लास के मेंबर के लिए जरूरी नहीं है कि वो जो है सब क्लास का भी मेंबर हो, तो डेफिनेटली वो ऑप्शनल होगी कि उसकी पार्टिसिपेशन ऑप्शनल है जी, जरूरी नहीं है कि वो सुपर क्लास के मेंबर के लिए, हर एक मेंबर के लिए। जैसे मसलन देखें कि जो हमारा सुपरवाइजर है, मसलन हमने तीन सब क्लासेस बनाई थी ना स्टाफ की आगे, एक मैनेजर बनाई, एक हमने सेल्स पर्सनल बनाई और एक हमने सेक्रेटरी बनाई, तो जो असिस्टेंट है या सुपरवाइजर है वो जॉब रोल भी है ना, वो एक एंटिटी अकरेंस है जो कि किस टाइप की होगी, स्टाफ टाइप की होगी, तो इट मींस उनके लिए जरूरी नहीं है कि वो मैनेजर या जो सेल्स पर्सनल है या सेक्रेटरी
की अक्रेंस का या उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हो उन सब क्लासेस के अंदर, लेकिन ऑन दी अदर हैंड मैंडेटरी जब होगा तो फिर मैंडेटरी के केस में क्या होगा कि आपकी सुपर क्लास का जो हर एंटिटी अक्रेंस है या हर मेंबर है उसके लिए मैंडेटरी होगा कि इट शुड बी पार्ट ऑफ दी सब क्लासेस, किसी ना किसी सब क्लास का वो जो है उसको होना चाहिए। तो इसमें हम देखते हैं कि जी जो मैंडेटरी पार्टिसिपेशन है, इट सेज के जी स्पेसिफाइज दैट एवरी मेंबर इन द सुपर क्लास मस्ट आल्सो बी अ मेंबर ऑफ सब क्लास। व्हाट डज इट मीन, जैसे हम वो कॉन्ट्रैक्ट वाले ऑप्शन देखें जो हमने स्टाफ से जो है वो सब क्लासेस डिफाइन की थी कि किसी भी स्टाफ का या फुल टाइम कॉन्ट्रैक्ट होगा या पार्ट टाइम कॉन्ट्रैक्ट होगा। तो अब हर स्टाफ मेंबर के लिए ये मैंडेटरी है कि उसके पास इन दो ऑप्शंस में से कोई एक होनी चाहिए कि या वो फुल टाइम एम्प्लॉय होना चाहिए स्टाफ मेंबर या पार्ट टाइम। लेकिन ऑन दी अदर हैंड हमने देखा कि वो जो जॉब के हवाले से हमारी सुपर क्लास सब क्लास रिलेशनशिप था उसके लिए ज़रूरी नहीं था कि स्टाफ हर कोई जो है वो या मैनेजर ही हो या सेल्स पर्सनल ही हो या सेक्रेटरी हो। तो मतलब ये मैंडेटरी और ऑप्शनल आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। तो अब ये जो कहलाता है इस तरह का कॉन्स्टेंट, ये कहलाता है पार्टिसिपेशन का कॉन्स्टेंट कि जी क्या सुपर क्लास के हर मेंबर के लिए ज़रूरी है कि इट शुड बी पार्ट ऑफ दी सब क्लास। ठीक है, और इसमें दो ऑप्शंस हो सकती हैं, या ऑप्शनल हो सकता है या मैंडेटरी। ऑप्शनल का तब होता है जब सुपर क्लास के हर मेंबर के लिए ज़रूरी ना हो कि वो उन किसी एक सब क्लास से बिलोंग करता हो, और जब आप मैंडेटरी हो जाए तो इट मींस कि इट शुड बी फ्रॉम आइदर ऑफ दी सब क्लासेस, इसकी मेंबरशिप लाजमी जो है उसमें फिर रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए। आई होप इट्स क्लियर टू यू। जो डिसजॉइंट कॉन्स्ट्रेंट है, ठीक है, ये थोड़ा सा डिफरेंट है। डिसजॉइंट से ये मुराद है कि इट डिस्क्राइब्स द रिलेशनशिप बिटवीन द मेंबर ऑफ द सब क्लासेस एंड इंडिकेट्स वेदर इट इज पॉसिबल फॉर अ मेंबर ऑफ अ सुपर क्लास टू बी अ मेंबर ऑफ वन आर मोर देन वन सब क्लास। के हमने ये देखना होता है कि जो हमारा एक सुपर क्लास का जो मेंबर है आइदर इट इज पार्ट ऑफ वन आर मोर देन वन सब क्लासेस। तो इस किस्म की सिचुएशन को रिप्रेजेंट करने के लिए हम डिसजॉइंट कंस्ट्रेंट का यूज करते हैं। ठीक है, एक और खास अब डिसजॉइंट कंस्ट्रेंट की बात यह है कि जब हमने ये देखना है कि एक सुपर क्लास का जो मेंबर है आया कि ये एक सब क्लास का जो है वो मेंबर है या एक से ज्यादा का, तो इट मींस जिनकी सब क्लासेस सिर्फ एक होंगी तो उसके लिए तो हमें ये कंस्ट्रेंट दिखाने की जरूरत ही नहीं है। जो एक से ज्यादा अगर सब क्लासेस हो तो उस सिचुएशन में फिर ये जो है ये कंस्ट्रेंट जो है वो एप्लीकेबल होगा। तो इट्स इंपॉर्टेंट कि जी दिस डिसजॉइंट कंस्ट्रेंट ओनली अप्लाइज व्हेन अ सुपर क्लास हैज मोर देन वन सब क्लास। जब है ही एक सब क्लास तो फिर तो वो ऑप्शन हम चेक करने की हमें जरूरत ही नहीं है ना, क्योंकि हम ये कह रहे हैं कि डिसजॉइंट कंस्ट्रेंट ये होता है कि हमने देखना होता है कि एक सुपर क्लास का जो मेंबर है दैट इज अ मेंबर ऑफ वन सब क्लास या वन से ज्यादा का है। तो जब है ही वन तो इट मींस वन से ज्यादा वाली ऑप्शन तो रही ही नहीं, तो फिर हमें इस किस्म की सिचुएशन में वो जो डिसजॉइंट कंस्ट्रेंट है वो दे ही ना बेशक। वो मैं आपको डायग्राम भी दिखाऊंगा तो उधर मैं क्लियर करूंगा कि जी आपका वहां पर देखें कि वहां पर सिर्फ आपका पार्टिसिपेशन कंस्ट्रेंट स्पेसिफाई किया गया, डिसजॉइंट स्पेसिफाई नहीं किया गया। अब कीप इन माइंड इफ द सब क्लासेस आर डिसजॉइंट, ठीक है, देन एन एंटिटी अक्रेंस कैन बी अ मेंबर ऑफ ओनली वन ऑफ द सब क्लास। ठीक है, कि इफ द सब क्लासेस आर डिसजॉइंट देन एन एंटिटी अक्रेंस कैन बी अ मेंबर ऑफ ओनली वन ऑफ द सब क्लास। तो मतलब अगर ये सिचुएशन है कि आपकी सब क्लासेस डिसजॉइंट हैं तो यही होगा कि आपका जो फिर अक्रेंस है दैट विल बी ऑलवेज अ मेंबर ऑफ ओनली वन ऑफ द सब क्लास। ठीक है, लेकिन हम देखते हैं कि जी इसको रिप्रेजेंट करने के लिए दो गेन ऑप्शंस हैं हमारे पास, एक और की ऑप्शन है और एक एंड की ऑप्शन है। ठीक है, तो अब हम अगर डिसजॉइंट हैं हमारी, ठीक है, सुपर क्लास सब क्लास रिलेशनशिप इज डिसजॉइंट मींस के वो एक ही उसका है, किसी एक का मेंबर हो सकता है। ठीक है, तो वो उसको आर से रिप्रेजेंट करते हैं, इट इज प्लेस्ड नेक्स्ट टू द पार्टिसिपेशन कंस्ट्रेंट, और हम इसको जो है इस तरह कहते हैं कि a member of a staff must have a full time permanent or a part time temporary contract but not
बोथ, तो जब ये आपके ऊपर कंपल्शन आ जाए कि वो एक किसी क्लास का मेंबर, जो सब क्लास का मेंबर हो सकता है एट अ टाइम, दोनों का नहीं हो सकता, तो इस किस्म की सिचुएशन को हम और से रिप्रेजेंट करते हैं और इसको डिसजॉइंट कंस्ट्रेंट कहते हैं। और मसलन देखें कि कोई भी जो स्टाफ मेंबर है उसका या वो पार्ट टाइम कॉन्ट्रैक्ट पे काम कर रहा होगा या फुल टाइम कॉन्ट्रैक्ट होगा, ये नहीं हो सकता कि उसका पार्ट टाइम भी हो और फुल टाइम भी हो। तो इस किस्म की जो सिचुएशन होती है, इट मींस कि जो स्टाफ का एक मेंबर है, एक अक्रेंस है, दैट कुड आइदर बी अ मेंबर ऑफ फुल टाइम जो सब क्लास है या जो पार्ट टाइम कॉन्ट्रैक्ट की सब क्लास है उसका मेंबर हो सकता है। तो इट मींस नॉट ऑफ बोथ क्लासेस एट द सेम टाइम। तो इस किस्म की जो सिचुएशन है, दिस इज कॉल्ड डिसजॉइंट कंस्ट्रेंट, और इसको रिप्रेजेंट करने के लिए और का यूज किया जाता है। और कीप इन माइंड के पहले कर्ली ब्रेसेस के अंदर पार्टिसिपेशन कंस्ट्रेंट डिफाइन किया जाता है, जो ऑप्शनल या मैंडेटरी होता है, और वो हमने देखा था वो क्या होता है, और फिर उसके बाद हम जो है डिसजॉइंट कंस्ट्रेंट देते हैं। जो इसका दूसरा पार्ट है, दैट इज कि जी आपका नॉन डिसजॉइंट भी हो सकता है। अगर आपकी जो सब क्लासेस दे आर नॉट डिसजॉइंट, मींस के नॉन डिसजॉइंट हैं, तो इट मींस के देन एन एंटिटी अक्रेंस मे बी मेंबर ऑफ मोर देन वन सब क्लास, के देयर कुड बी अ सिचुएशन फिर कि अगर नॉन डिसजॉइंट है आपकी सब क्लासेस, कि उनका आपस में जॉइंट नहीं है, तो इट मींस के अब जो उसका वो होगा वो आपका एक से ज्यादा सब क्लासेस के ऊपर हो सकता है। ठीक है, तो इसकी एग्जांपल, फॉर एग्जांपल, टू रिप्रेजेंट अ नॉन डिसजॉइंट सुपर क्लास हम एंड का यूज करते हैं। ठीक है, और आपको पता है लॉजिकल ऑपरेटर्स में और एंड और यही होता है कि किसी भी एक का ट्रू वैल्यू होती है तो ट्रू होगा, और एंड का, और ये वही वाला मतलब वही लॉजिक इधर भी है, एंड के लिए जरूरी है कि वो दोनों का मेंबर हो। तो फॉर एग्जांपल आप देखें कि जो जॉब रोल है हमारा वो नॉन डिसजॉइंट है, कि जी अगर हमारी कोई शेयर्ड सब क्लास है, जैसे हमने एग्जांपल में देखा था कि आपकी जो शेयर्ड सब क्लास है सेल्स मैनेजर की, ठीक है, तो एन एंटिटी अक्रेंस कैन बी अ मेंबर ऑफ बोथ द मैनेजर एंड सेल्स पर्सनल सब क्लास, जिस तरह हमारी सेल्स मैनेजर है, कि मतलब इट वुड बी अ मेंबर ऑफ बोथ ऑफ दीज, कि जी आपका एक स्टाफ मेंबर जो कि सेल्स मैनेजर है, इट कुड बी अ मेंबर ऑफ बोथ मैनेजर प्लस सेल्स पर्सनल, तभी वो मतलब वो एक शेयर्ड क्लास जो होगी, तो इट इज बेसिकली एविडेंस कि जी आपका कुछ ऐसी आपकी अक्रेंसेज हो सकती हैं विच इज अ मेंबर ऑफ मोर देन वन सब क्लासेस। तो इस किस्म की सिचुएशन को हम नॉन डिसजॉइंट कंस्ट्रेंट कहते हैं, और इसको जो है हम एंड से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, अच्छा, अब कीप इन माइंड के जी इट इज नॉट नेसेसरी टू इंक्लूड द डिसजॉइंट कंस्ट्रेंट्स फॉर हायरार्कीज दैट हैव अ सिंगल सब क्लास। जैसे कि हमने पहले डिस्कस कर लिया कि जो डिसजॉइंट कंस्ट्रेंट है दैट इज ओनली एप्लीकेबल व्हेन देयर आर मोर देन वन सब क्लासेस। तो हमने ये देखना होता है कि आया कि कोई मेंबर कोई सब क्लासेस डिसजॉइंट हैं या नॉन डिसजॉइंट है, तो उस सूरत में मतलब अगर आपकी क्लास सब क्लास एक ही है तो फिर आपको ये मेंशन करने की जरूरत ही नहीं होती। तो अगर मैं आपको दोबारा जरा डायग्राम दिखाऊं तो अब आप देखें जरा गौर से, जो इस डायग्राम को देखें, इसमें देखें कि हमें दो हमने डिफरेंट किस्म की जो सब क्लासेस बनाई थी स्टाफ से, एक जॉब रोल के हवाले से और एक हमने कॉन्ट्रैक्ट ऑफ द एम्प्लॉयमेंट के हवाले से। तो जो जॉब रोल वाली हैं देखें, उसकी पार्टिसिपेशन ऑप्शनल है। वो ऑप्शनल किस लिए, कि जो स्टाफ है उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि वो मैनेजर ही हो या सेल्स पर्सनल हो या सेक्रेटरी हो, क्यों, क्योंकि इसके अलावा भी जॉब रोल्स हैं। ऑन दी अदर हैंड, ये जो आपकी इसकी ऑप्शन है, इसमें एंड दी गई है। ठीक है, तो इट मींस के देयर कुड बी अ पॉसिबिलिटी कि कुछ ऐसे रोल्स भी हो सकते हैं जो आपके इन मल्टीपल जो है दैट कुड बिलोंग टू मल्टीपल सब क्लासेस, जैसे हमारी शेयर्ड सब क्लास थी सेल्स मैनेजर की, कि वो मैनेजर प्लस सेल्स पर्सनल दोनों से मिलके बन सकते हैं। लेकिन ऑन द अदर हैंड अगर आप देखें जो हमारा कॉन्ट्रैक्ट के लिए था, तो उसमें आप देखते हैं कि फुल टाइम और पार्ट टाइम जो हमारा होता है, तो उसमें हमारे पास जो पार्टिसिपेशन थी दैट इज मैंडेटरी, कि अब मस्ट है हर स्टाफ मेंबर के लिए कि उसके पास कोई एक तरह का कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए, पार्टिसिपेशन मैंडेटरी है। लेकिन आप देखें तो वो और है जो आपका कॉन्स्ट्रेंट है, तो इट मींस के जी अब कोई भी जो मेंबर है स्टाफ का, इट कुड आइदर बी अ फुल टाइम और अ
पार्ट टाइम, तो मतलब इसमें आप ये नॉन डिसजॉइंट आपके डिसजॉइंट कॉन्स्टेंट है, और जो है इसमें जो है या उसके पास फुल टाइम परमानेंट कॉन्ट्रैक्ट होगा या पार्ट टाइम टेम्परेरी कॉन्ट्रैक्ट होगा, तो मतलब ये आपका। इसी तरह आप अगली अगर इस स्लाइड में दोबारा देखें तो इसमें देखें कि जो आपकी सब क्लासेज हैं, ठीक है, तो इसमें आप देखें कि आपका जो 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 आपके नीचे आपने सब क्लासेस से आगे फिर डिफाइन की थी, तो उसमें आपने चूंकि एक एक सब क्लास है तो उससे आगे फिर आपको मतलब चूंकि आपने उनसे आगे एक एक सब क्लास है तो यू डोंट नीड टू स्पेसिफाई दी डिसजॉइंट कॉन्स्टेंट, तो आप सिर्फ देख लें कि आप पार्टिसिपेशन मेंशन कर रहे हो और वो ऑप्शनल है, और दोनों सूरतों में ऑप्शनल है कि एक सेक्टरी है तो वो ज़रूरी नहीं है सेक्टरी के लिए कि वो जो है वो असिस्टेंट सेक्रेटरी भी हो, तो मतलब हर एक जो ऊपर है उसके लिए वो उस नीचे वाले ग्रुप की या सब क्लास की मेंबर होना मैंडेटरी नहीं है, तो दोनों सूरतों में आप देख सकते हैं कि आपका ऑप्शनल है। आई होप इट इज़ क्लियर टू यू। अब जैसे हमने देखा कि जो हमारे कॉन्स्ट्रेंट्स थे, अब हमारे पास चूंकि चार डिफरेंट ऑप्शंस थी, मतलब जो हमारा पार्टिसिपेशन कॉन्स्ट्रेंट है ये मैंडेटरी या ऑप्शनल हो सकता है, और जो हमारा डिसजॉइंट कॉन्स्ट्रेंट है ये और या एंड की सूरत में, तो जो हमारी पॉसिबल कॉम्बिनेशंस बनते हैं वो क्या बनते हैं कि जी मैंडेटरी और डिसजॉइंट हो सकता है, और ऑप्शनल या डिसजॉइंट हो सकता है, मैंडेटरी या नॉन डिसजॉइंट हो सकता है, एंड और ऑप्शनल या नॉन डिसजॉइंट, तो ये चार पॉसिबिलिटीज़ हैं जो आपकी आ सकती हैं इन कॉन्स्ट्रेंट्स के हवाले से, तो इन्हीं चार में से कोई एक आपने देखना होगा कि आपके सिस्टम के हवाले से कौन सा है। अब मोस्ट जो बेसिक कॉन्सेप्ट है इन्हेंस्ड ईआर मॉडल का वो हमने सीख लिया, और यही बेसिकली हम देखेंगे कि हम कैसे इसको अप्लाई करेंगे इसके ऊपर, तो आप देख सकते हैं कि अब अच्छा ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आप जो सब क्लासेस हैं वो नीचे ही लिखें और सुपर क्लास को ऊपर रखें, लेकिन जो आपको फिनोमेना है कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होना चाहिए। जैसे इस एग्जांपल में अब हम जो इन्हेंस्ड ईआर के कॉन्सेप्ट हैं, जैसे स्पेशलाइजेशन जनरलाइजेशन है, वी आर अप्लाइंग टू आवर ड्रीम होम की स्टडी, तो इसमें हम देखते हैं कि हमने जी दो जो सब क्लासेस बना ली हैं स्टाफ से, एक मैनेजर है और एक सुपरवाइज़र है, तो अब और सुपरवाइज़र को हमने ऊपर लिखा, लेकिन जो हमारी सुपर क्लास है वो नीचे है, लेकिन आपको जैसे मैंने बताया था कि आपने रिप्रेजेंट कैसे करना है कि जो एरो की डायरेक्शन है, एरो का हेड है, दैट शुड बी टुवर्ड्स सुपर क्लास, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और आप देखें कि इसकी पार्टिसिपेशन ऑप्शनल है और जो इसकी कॉन्स्टेंट है वो और है, कि मतलब हर मैनेजर या सुपरवाइज़र जो है हर स्टाफ मेंबर को मैनेजर और सुपरवाइज़र ही नहीं होना चाहिए, और रोल्स भी एग्जिस्ट करते हैं, और इसी तरह आप देख सकते हैं कि जैसे हमने कहा था जी कुछ रिलेशनशिप्स होते हैं दैट आर ओनली बिटवीन दीज सब क्लासेस, उनका ओवरऑल हर किसी के साथ रिलेशनशिप नहीं होता, जैसे सुपरवाइज़र स्टाफ, तो इसमें हमने देखा कि ये रिलेशनशिप दैट ओनली एग्जिस्ट बिटवीन सब क्लास एंड अ सुपर क्लास, तो ये आप देख सकते हैं। इसी तरह हम ओनर के आगे फर्दर दो सब क्लासेस डिफाइन कर सकते हैं, जैसे प्राइवेट ओनर और बिजनेस ओनर है, अब आप जैसे ओनर के अंदर हमने एड्रेस और टेलीफोन नंबर रख लिया, और जो प्राइवेट ओनर है उसमें ओनर नंबर और नेम आ गया, और बिजनेस नेम और बिजनेस टाइप और कॉन्टैक्ट नेम आ गया, तो अगेन इसका मैंडेटरी और है ओनर के लिए मस्ट है कि वो एक कोई इसमें से हो, कि या वो प्राइवेट ओनर हो और या वो बिजनेस ओनर हो, और इसलिए है कि मतलब एट अ टाइम वो दोनों नहीं हो सकता, ठीक है, वो दोनों का मेंबर नहीं हो सकता सब क्लासेस का, कि वो प्राइवेट ओनर भी हो और बिजनेस ओनर भी हो, ऐसा नहीं हो सकता। इसी तरह अगर मजीद इसको हम जो है इसकी स्पेशलाइजेशन जनरलाइजेशन जो है इस पर अप्लाई करें, तो वो कैसे हो सकता है कि पर्सन हम ले लें, पर्सन को आगे फर्दर सब डिवाइड कर लें स्टाफ के अंदर, प्राइवेट ओनर क्लाइंट, चूंकि ये सारे इसी तरह हैं, और स्टाफ को फर्दर फिर इसकी डिकम्पोजिशन कर लें सुपरवाइज़र और मैनेजर के लिए, तो अब एक चीज़ आपने जहन में रखनी है कि मतलब ये अब कोई फिक्स्ड हार्ड एंड फास्ट रूल्स नहीं है कि आपने कहाँ तक किस तरह स्पेशलाइजेशन जनरलाइजेशन, मतलब जो सबसे एफिशिएंट वे होगा आपको अपनी इंफॉर्मेशन रिप्रेजेंट करने का वो आपने करना है, लेकिन अब ये जो पर्सन से हमने शुरू करके आगे स्टाफ प्राइवेट ओनर क्लाइंट किया है,
तो ये मे भी हमारे सिस्टम के हवाले से इतना ज़्यादा अप्रोप्रिएट ना हो, क्योंकि हमारा सारा एम्फोसाइसिस फिर पर्सन के ऊपर हो गया है, जबकि हम बाकी जो एंटिटीज़ हैं जैसे स्टाफ, प्राइवेट ओनर और प्रॉपर्टीज़ फॉर रेंट और इनके दरमियान के आपस में एसोसिएशन है, हमारा ज़्यादा फोकस जो है वो सिस्टम के हवाले से होना चाहिए। तो वो लेकिन हम ऐसे भी करना चाहें तो हम कर सकते हैं, लेकिन ओवरऑल हम जो अप्रोच फॉलो करेंगे वो ये वाली अप्रोच ड्रीम होम के हवाले से फॉलो नहीं करेंगे। अब यही कॉन्सेप्ट अगर आप उस जो ब्रांच यूजर व्यू था उसके ऊपर अप्लाई करें तो आप देख सकते हैं कि अब आपने स्पेशलाइजेशन, जनरलाइजेशन के कॉन्सेप्ट ऐड कर लिए और कॉन्स्ट्रेंट्स भी जो है वो इन्हांस्ड ईआर मॉडल में आपने स्पेसिफाई कर दिए, जैसे वही जो हमने स्टाफ से आगे मैनेजर और सुपरवाइजर सब क्लासेस डिफाइन की और ऑप्शनल और उनकी और का जो कॉन्स्ट्रेंट है हमारा डिसजॉइंट कॉन्स्ट्रेंट, इसी तरह हमने ओनर के हवाले से जो है वो डिफाइन कर ली। तो मतलब ये सारी चीज़ें अब आप अपने ईआर मॉडल के अंदर इनको ऐड कर सकते हैं। जो अगला हमारा कॉन्सेप्ट है दैट इज कॉल्ड एग्रीगेशन। एग्रीगेशन ऑलवेज रिप्रेजेंट्स अ हैज अ और इज अ पार्ट ऑफ रिलेशनशिप बिटवीन एंटिटी टाइप्स के, मसलन बाज़ वक़्त ये होता है कि एक जो होता है वो एज अ होल होता है और एक उसका पार्ट होता है, या एक चीज़ हैज दी अदर थिंग एक एंटिटी टाइप। तो इस किस्म का जो रिलेशनशिप है, इस किस्म के रिलेशनशिप को एग्रीगेशन कहते हैं, वेयर वन रिप्रेजेंट्स दी होल एंड दी अदर रिप्रेजेंट्स दी पार्ट। अब कीप इन माइंड के इट इज ऑलवेज अ रिलेशनशिप दैट एग्जिस्ट बिटवीन दी एंटिटी टाइप्स दैट आर कंसेप्चुअली एट दी सेम लेवल, क्योंकि वो एक ही होते हैं और मसलन एक चीज वो होल कंटेन कर रही होती है और दूसरी उसके पार्ट्स के तौर पे काम कर रही होती है। और मतलब अगेन के जी वन एंटिटी रिप्रेजेंट्स अ लार्जर एंटिटी दैट इज कॉल्ड दी होल कंसिस्टिंग ऑफ दी स्मॉल एंटिटीज दैट आर पार्ट्स। और कीप इन माइंड एग्रीगेशन डज नॉट चेंज द मीनिंग ऑफ द नेविगेशन अक्रॉस द रिलेशनशिप, एंड मतलब इसका इससे भी कोई ताल्लुक नहीं होता कि उसका लाइफ टाइम से भी उसका कोई ताल्लुक नहीं होता कि उसके लाइफ टाइम ये डिटरमिन कर रही है, होल डिटरमिन कर रही है, ऐसा नहीं होता। जो आपके पार्ट्स होते हैं वो इंडिपेंडेंट होते हैं, उनकी लाइफ टाइम अपने हवाले से होती है, तो कोई उसमें ऐसी बात नहीं है। तो मसलन अगर हम देखें जैसे ब्रांच एंटिटी है और जो आपकी स्टाफ एंटिटी है इसके दरमियान रिलेशनशिप हैज का, तो वो क्या है कि ब्रांच हैज स्टाफ मेंबर, तो ब्रांच जो है इट वर्क्स एज अ होल और जो स्टाफ है इट वर्क्स एज अ पार्ट्स और पार्ट्स आर बेसिकली मेंबर ऑफ दी होल। तो जो ब्रांच होती है उसके अंदर पार्ट्स होते हैं, तो होल पार्ट का रिलेशनशिप जो है ये एग्रीगेशन के थ्रू रिप्रेजेंट किया जाता है। तो जो एग्रीगेशन है इसको रिप्रेजेंट करने के लिए एक डायमंड की शेप यूज़ की जाती है और इसको एग्रीगेशन के लिए यूज़ किया जाता है। तो अब आप देख सकते हैं कि जो स्टाफ का रिलेशन, स्टाफ की एंटिटी है और ब्रांच के दरमियान जो हमारा रिलेशनशिप है दैट कंटेन्स एग्रीगेशन, और एग्रीगेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए जो हमारी जो होल होता है उसकी तरफ हम जो है ये एग्रीगेशन का डायमंड शेप जो है वो हम यूज़ करते हैं, और इसी तरह जो हमारे पार्ट होता है वो हमारा बगैर उसके कोई होता है वो हमारा पार्ट होता है। तो जैसे हम देखें कि स्टाफ हैज़ और ब्रांच के जो दरमियान आपस में मतलब हैज़ का जो रिलेशनशिप है ब्रांच और स्टाफ के दरमियान, तो जो होल पार्ट है वो ब्रांच है दोनों सूरतों में, ठीक है, चाहे उसका रिलेशनशिप हम प्रॉपर्टी फॉर रेंट के साथ देखें या स्टाफ के साथ देखें। तो हम देखते हैं कि जो स्टाफ देख बेसिकली मेक अ ब्रांच, वो मिलके तो वो स्टाफ जो है वो पार्ट्स हैं और जो ब्रांच है वो होल है। इसी तरह जो ब्रांच ऑफर्स सर्टन प्रॉपर्टी फॉर रेंट वो बहुत सारी, तो जो इंडिविजुअल प्रॉपर्टीज हैं दैट आर ऑफर्ड एट अ ब्रांच, तो ब्रांच जो है अगेन होल है और जो प्रॉपर्टी फॉर रेंट है ये स्टाफ है। तो यू हैव टू आइडेंटिफाई कि जी कौन सी आपकी जो होगी वो होल होगा और कौन सा आपका जो है वो पार्ट का पोर्शन होगा। जो लास्ट हमारा टॉपिक है दैट इज कंपोजिशन। तो कंपोजिशन अगेन इट्स अ स्पेसिफिक फॉर्म ऑफ एग्रीगेशन, लेकिन इसमें थोड़ा सा फर्क ये होता है कि ये अगेन मतलब जैसे हमने कहा कि इट्स अ पार्ट ऑफ इट्स अ टाइप ऑफ कंपोजिशन, तो इसमें एक चीज जो इंपॉर्टेंट होती है कि दैट रिप्रेजेंट्स एन एसोसिएशन बिटवीन एंटिटीज वेयर देयर इज अ स्ट्रॉन्ग ओनरशिप,
कि इसमें एक ओनरशिप का होता है कि जो होल होता है दैट इज द ओनर ऑफ द पार्ट्स एंड इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द ओनर कि वो उनकी लाइफ का भी जो है वो रिस्पॉन्सिबल होता है कि जो जो उनके लाइफ टाइम है कि जी द ओनर इज रिस्पॉन्सिबल कि उनकी उनको क्रिएट करना, उनको डिस्ट्रॉय करना उनकी लाइफ के हवाले से, वो भी आपकी जो है वो होल के ऊपर डिपेंड करता है या जो ओनर है उसके ऊपर रिप्रेजेंट करता है. सो द फॉर्मल डेफिनेशन इज के जी इट्स अ स्पेसिफिक फॉर्म ऑफ एग्रीगेशन दैट रिप्रेजेंट्स एन एसोसिएशन बिटवीन एंटिटीज वेयर देयर इज अ स्ट्रॉन्ग ओनरशिप एंड को इंसिडेंटल लाइफ टाइम बिटवीन द होल एंड पार्ट. The whole is responsible for the disposition of the parts, which means that the composition must manage the creation and destruction of its parts. So, उसकी life के भी जो parts की लिए responsibility होती है, वो आपके whole की होती है. In other words, an object may only be part of one composite at a time. कि कोई भी जो object है, that could be part of one composition या वो जो उसका owner है, या उसका whole है, उसी का member हो सकता है, एक से ज़्यादा का एट अ टाइम नहीं हो सकता. तो इसको रिप्रेजेंट करने के लिए अगेन जो आपका डायमंड का शेप यूज़ होता है, लेकिन डायमंड अब फिल्ड है, सॉलिड फिल्ड है कलर के साथ. जो हमने देखा था कंपोजिशन जो है वो डायमंड ही होता है, लेकिन वो फिल्ड नहीं होता, सॉलिड कलर उसके अंदर नहीं होता. जो हमारे कंपोजिशन है उसके लिए हमारा फिल्ड होता है. तो अगेन कीप इन माइंड कि ये वही होल पार्ट वाला है. तो अब आप देखें कि जी जो न्यूज़पेपर और एडवर्टाइजमेंट है, इन दो एंटिटीज़ के दरमियान जो रिलेशनशिप है डिस्प्लेज़ का, वो हम देखते हैं कि उसके अंदर जो है कंपोजिशन इन्वॉल्व है. और हम देखते हैं कि जो होल पार्ट है, अगेन जो आपका ये जो डायमंड है दैट इज़ टुवर्ड्स द होल पार्ट. और हम उसमें देखते हैं कि जो डिस्प्लेज़ के रिलेशनशिप में न्यूज़पेपर की तरफ होल न्यूज़पेपर है, क्योंकि वो कंटेन कर रहा होता है एडवर्टाइजमेंट्स को. लेकिन आप देखें कि न्यूज़पेपर होगा तो उसके अंदर बेसिकली एडवर्टाइजमेंट्स होंगी, डिस्प्ले होंगी. तो न्यूज़पेपर नहीं है तो इट मींस कि एडवर्टाइजमेंट नहीं हो सकती. लेकिन ऑन दी अगर कंपोजिशन को एग्रीगेशन को आप देखें, तो आप देखें कि प्रॉपर्टी फॉर रेंट एग्जिस्ट करती हैं इंडिपेंडेंटली. उनका कोई उस हवाले से वो जो है वो कोई रोल नहीं होता, मतलब उनका लाइफ टाइम का ओनर के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, ब्रांच के साथ एज सच कोई ताल्लुक उस तरह ज़्यादा नहीं है. तो अब आप देख सकते हैं कि जो आपकी पार्ट है दैट इज द एडवर्टाइजमेंट एंड द ओनर इज द और होल इज द न्यूज़पेपर. तो दिस इज द कंपोजिशन जो एक करेक्टरिस्टिक है या एडिशनल जो कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि इन्हांस्ड ईआरडी के हवाले से हैं, वो हमने डिस्कस किए. आखिरी एक चीज़ जो आपको हमेशा जहन में रखनी चाहिए कि जी आप यू मस्ट इंश्योर कि जी आपका जो पर्पज़ क्या है. पहली बात है कि आप देखें कि ये सारा हम जो एक्सरसाइज है, वाई वी आर बेसिकली परफॉर्मिंग दिस एक्सरसाइज, कि जो आपका डाटा मॉडल है, असल में हम ये चाह रहे थे कि हमारा जो डाटा मॉडल है दैट शुड बी एन अनएम्बिगस एंड एक्यूरेट जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ दी एंटरप्राइज डाटा होनी चाहिए, ताकि उसको आप जो है जितने भी रेलिवेंट लोग हैं, चाहे वो यूज़र्स हैं चाहे वो बाकी जो इस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, उनको दिखा के उसके ऊपर एक आप जो है वो फीडबैक ले सकें, और आप अपने उस जो रिक्वायरमेंट्स हैं या वो एंटरप्राइज जो डाटा है उसको एक रीजनेबल वे में, एक अंडरस्टैंडेबल वे में, एक अनएम्बिगस वे में रिप्रेजेंट कर सकें. और यही हमारा बेसिकली मकसद है. तो अब एक जो रूल ऑफ थंब है वो यही है कि बेसिकली इन्हांस्ड ईआर मॉडलिंग के जो कॉन्सेप्ट्स हैं हम उसी टाइम यूज़ करते हैं व्हेन इट इज़ नॉट पॉसिबल बेसिकली टू रिप्रेजेंट दैट रिक्वायरमेंट्स ऑफ द एंटरप्राइज यूजिंग द बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ ईआर मॉडल. अगर आपकी वो रिप्रेजेंटेशन बेसिक कॉन्सेप्ट्स को यूज करते हुए नहीं हो सकती, तो देन यू गो फॉर दिस ऑप्शनल स्टेप जो कि आपका एनहांस्ड ईआर मॉडल होगा. तो मतलब कोई, जैसे मैंने पहले डिस्कस किया, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है. यू हैव टू लुक फॉर के जी आपको एनहांस्ड ईआर मॉडलिंग कॉन्सेप्ट एड करने अपने सिस्टम के अंदर या नहीं. मतलब इट अगेन डिपेंड्स अपॉन द टाइप ऑफ द सिस्टम दैट यू आर डीलिंग विद. के जी मसलन आपका इतना कम्प्लेक्स सिस्टम है ही नहीं, उसके अंदर इस किस्म की चीज़ें हैं ही नहीं कि आप इन्हांस्ड ईआर मॉडलिंग आप यूज़ करें, तो देन देर इज़ नो बेसिकल कंपल्शन कि जी आप उसको मस्ट यूज़ करें. लेकिन अगर आपका सिस्टम अगर उस बेसिक कॉन्सेप्ट के थ्रू नहीं रिप्रेजेंट हो रहा, तो देन यू कैन गो फॉर
enhanced ER modeling. और I hope के जो है आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी. अगेन मतलब इसमें अब जितनी ज़्यादा आप मुख्तलिफ सिस्टम्स के हवाले से प्रैक्टिस करेंगे, इनको अप्लाई करेंगे, तो देन यू विल बी ईजीली एबल टू बेसिकली कम अप विद अ सोल्यूशन. तो आई होप के आज का जो लेक्चर है इट हैज़ बीन बेसिकली अंडरस्टैंडेबल फॉर यू. ये आप को ये बेसिक जो और कॉन्सेप्ट्स हैं इन्हेंस्ड ईयर मॉडलिंग के साथ जो रिलेटेड हैं आपको क्लियर हो गए होंगे. सो वी कंक्लूड अवर लेक्चर हेयर एंड लेट्स डिस्कस व्हाट वी कवर्ड इन दिस लेक्चर. तो आज हमने इन्हेंस्ड एंटिटी रिलेशनशिप मॉडलिंग के ऊपर थोड़ी सी डिस्कशन की और उसमें मुख्तलिफ कॉन्सेप्ट जैसे स्पेशलाइजेशन जनरलाइजेशन का कॉन्सेप्ट है, फिर हमने कॉन्स्टेंट्स दैट आर कंसर्न्ड और रेलेवेंट विद स्पेशलाइजेशन जनरलाइजेशन इनको हमने स्टडी किया, हमने एग्रीगेशन की बात की, हमने कंपोजिशन की बात की और फिर हमने कुछ जो ये सारे कॉन्सेप्ट थे इनको अप्लाई किया वो जो ड्रीम होम की केस स्टडी जिसके ऊपर हम काम कर रहे थे और हमने इनको अप्लाई करके देखा. तो आई होप कि आपको ये सारे कॉन्सेप्ट जो हैं वो अच्छी तरीके से समझ आ गए होंगे. आप मुख्तलिफ टेक्स्ट बुक्स को भी और को भी रेफ़र कर सकते हैं, इसको मज़ीद जो है वो बेहतर तरीके से बहुत सारे एग्ज़ाम्पल्स देख सकते हैं ताकि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएं. तो इंशाल्लाह जो अगले लेक्चर में फिर हाज़िर होंगे तो फिर जो है इंशाल्लाह हम अगला अपना जो लेक्चर है वो डेटाबेस डिज़ाइन के हवाले से शुरू करेंगे. आज का जो हमारा लेक्चर है इट बेसिकली कंक्लूडेड कि जी हम कंसेप्चुअल डाटा मॉडल जो है वो हमारा कंप्लीट हो गया है. तो अगले लेक्चर में इंशाल्लाह हम जो है वो इस कंसेप्चुअल मॉडल को जो है दैट इज़ दी एन इनपुट फॉर द नेक्स्ट फेज जो कि हमारा लॉजिकल डेटाबेस डिज़ाइन है, हम उसके लिए जो है इसको इस्तेमाल करेंगे और वी विल लर्न के जी हाउ दिस कंसेप्चुअल मॉडल कुड बी मैप्ड इनटू अ लॉजिकल डेटाबेस डिज़ाइन. इंशाल्लाह अगले लेक्चर में दोबारा हाजिर होंगे. अस्सलामु अलैकुम.